तो अभी आप अपने बारे में बताइए, अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताइए। सर मुझे 1.5 साल पहले पैर में दर्द स्टार्ट हुआ, फिर धीरे धीरे खुलने तक चला गया। फिर मैंने योगा किया, योगा से कुछ आराम रहा। फिर दवाइयों से थोड़ा रिलीफ मिलता था, फिर मतलब दर्द गया ही नहीं। ठीक है। तो अभी जैसे आज पहला सेशन हुआ है, आज पहला सेक्शन हुआ है तो तो कितना थोड़ा परसेंट आराम है आपको? थोड़ा सा मुझे आराम मिला है, जो ज़्यादा ही चीज़ें पढ़नी क्या थी कह ना। सकते हैं, कितना? 25%, 30%, 10%? 25% होगा शायद। 25% हाँ। आराम मिला है अभी आपको। ठीक है। तो क्या आपको लगता है इस टाइप के जो इश्यूज होते हैं इनका मेडिसिन में कोई इलाज है? मेडिसिन में तो नहीं बताया, किसी डॉक्टर ने नहीं बताया कि मेडिसिन। रिपोर्ट आपने कराई, उस हाँ जी, रिपोर्ट में कुछ आया? में नहीं है, कुछ नहीं आया MRI में। मतलब रिपोर्ट में कुछ आया ही नहीं? कुछ नहीं आया। रिपोर्ट ओके आई है? ओके आई और बिल्कुल। प्रॉब्लम कितने टाइम से थी? 1.5 साल से मैं। 1.5 साल से हाँ प्रॉब्लम जी। थी, तो अभी आपको एक सेशन में 25% रिलीफ मिला है। हाँ जी। ठीक है। तो जो और लोगों को आप क्या एक मैसेज देना चाहेंगे कि क्या इस टाइप की ये जो थेरेपी है हम लोग जो करते हैं, हाँ जी। ये कितनी इफ़ेक्टिव है? क्या इसको ट्राई करना चाहिए, मेडिसिन को छोड़ना चाहिए? मेडिसिन को छोड़ना चाहिए। मेडिसिन जो तो दूसरी जगह पे इफेक्ट करती है, मतलब मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए, यही ट्रीटमेंट लेना चाहिए बिना दवाई के। तो आपको क्या दिक्कत रहती थी, एक बार बताइए, कहाँ दिक्कत रहती थी? मुझे पैर से दर्द स्टार्ट हुआ और कूल्हे तक गया, हम्म। और इसको शाइटिका बोलते हैं, री का दर्द। री का दर्द? हाँ जी। कहाँ से आए हैं आप? मैं रुद्रपुर से आई हूँ, आर्मी रुद्रपुर, में। उत्तराखंड? उत्तराखंड से आई हूँ, रुद्रपुर से। रुद्रपुर हाँ जी। उत्तराखंड में पड़ता है। हाँ जी। काशीपुर, मुरादाबाद के पास ना? हाँ जी। हाँ जी। तो ठीक मेरे ठीक। हस्बैंड आर्मी में हैं, हम लोग दिल्ली में रहते हैं क्वार्टर्स में। ओके ओके। हाँ